क्या आप किसी कॉलेज या यूनिवर्सिटी में पढ़ रहे हो या आपने अपनी पढ़ाई पूरी कर ली है? क्या आपका बेसिक मैथ अच्छा है? क्या आपको पजल और माइंड गेम्स अच्छी लगती हैं? क्या आप कोई ऐसी नौकरी कर रहे हो जिसका फ्यूचर अच्छा नहीं है? अगर इनमें से किसी भी सवाल का जवाब हाँ है, तो ये वीडियो आपके लिए है। इस कोर्स में आप वेबसाइट, लैंडिंग पेज, ई-कॉमर्स और फूड डिलीवरी जैसी वेबसाइट्स बनाना सीखोगे। ऐसी वेबसाइट्स बनाने के लिए फ्रंट एंड बैक एंड लैंग्वेज की ज़रूरत होती है। इस कोर्स में हम आपको फ्रंट एंड बैक एंड दोनों लैंग्वेज ही सिखाएंगे। जब भी आप कोई वेबसाइट ओपन करते हैं, जो भी स्क्रीन आपको दिखती है उसको हम फ्रंट एंड कहते हैं। इसमें आप HTML, CSS, जावास्क्रिप्ट, बूटस्ट्रैप और रिएक्ट जेएस सीखेंगे। जब भी हम किसी एक वॉलेट से दूसरे वॉलेट में पैसे ट्रांसफ़र करते हैं, तो हमारे वॉलेट में से पैसे कटकर दूसरे के वॉलेट में चले जाते हैं। इसके पीछे क्या लॉजिक काम करता है, इसके बारे में हमें नहीं पता। ऐसे काम बैकएंड डेवलपर्स करते हैं। इसमें आप Node.js, MongoDB और Express.js सीखेंगे। आप भी जल्दी से बढ़ रही इस इंडस्ट्री का हिस्सा बन सकते हो। भारत में एक फुल स्टैक डेवलपर की सालाना आमदन 4 लाख है। इस कोर्स को स्टार्ट करने के लिए आपके पास एक लैपटॉप जिसका कॉन्फ़िगरेशन i5, 8 GB रैम, 256 GB SSD होना ज़रूरी है।